ए भी हरवा नीचे का के कर ए भी हरवा का के नीचे का के लगियो ए पतवा जोत दे जोत रे जोत दे सही हो जाई जोत दे तो सही हो जाई कहीं की आउ को ढेर कीड़ाते हैं जरा खेतवा चल वे ना कर बात करें घबरा गई नहीं आती सही वो नहीं लगे आप बोलने के पीछे चल वाह वाह अरे खेत में उधर गई अब इस पे जोतेंगे तो छट गला मैं का बेलो
देख तू अब तमाशा तू अरे रही सका तो तब तू बोल तू आना तो काली से बकरी खियावत को नहीं तो बकरी मारने ना आवत को ना का साग बाऊ का तू ना देखती अपने खेतवा बकरी खाती चराव थी करे गोहाई तक काने पर निक को देखती को केना कम का ज्ञान करे कम का ज्ञान करवावत को अपनी खेती बुझे नहीं सके हाथ खेती है हमारा खेती है अरे कहाँ जा रहे थे? ये हम लोग क्या कहते हैं, देखो सरसों बोआ है इसमें। इधर सब लोग बकरी चरा रहे हैं देखो। अब किस्मत वाली बात है। ना कैमरा कैले था ना हमारे नाम निकले ना हम जाते सुखा कल ले जो खींच ले खींच सीधा हो जाए टमेटी बड़ लगे शिव चाचा खत्म हो गल देखा शिव चाचा वाली गुरु बहना लो ले आओ मैं को अपन एक जनी मशीन लेके आओ थी दे एक जनी प्रसादी लेके आओ थी एक जनी ढोलक जाल लेके आओ थी बढ़ गल चलो चला सब पकड़ ला सब पीछे कर तो डाल दिया उसमें बोले ना यही से भाई ना लोग तो मेज लेके आओ थी लोग बैटरी फोटो इधर लेकर आ रही है मैं चालू कहीं लेके जा ओए होए
निकाल धनवान धनवान निकाल। पहले हर नहीं लगता है, जब निकल जाए तब हर लग कर गाड़ी बाहर निकलती है। रोटावेटर लगाएंगे या हर रहेगा तो हर लगाएगा, निकल जाएंगे। कहाँ से मर्दा कपड़ा फंसा ले ला मुँह में आगल। वैसे गुजरे वैसे से घुस के इसी का साला होते। अरे फिर बस आई चला के चढ़ाने लगा, पूरा गाड़ी उठ गई थी। अब जा रहा है बोला तो फिर उधर से तो बोला हूँ गाड़ी यहीं पे जाओ, जोत कर अच्छे से निकाल लो, निकलेगी ना फंसेगी तो गाड़ी है ना, मानता ही नहीं है। गाड़ी काहे के लिए खड़ा किया है? हर वाला क्या ना दस रे हर वाला क्या पीछे